আল্লাহ আমার খালাক আল্লাহ ভাইয়ের يا مسلم هذا دعاء يوم عرفة. يوم عرفة فينش. هذا ليس فائدة والله. هذا دعاء هنا والله هذا بدعة والله. هذا بدعة دعاء عرفة. عرفة فينش. محمد صلى الله عليه وسلم كم هير تو عرفة. الحين عرفة نو عرفة. طلع عودي بعد আল্লাহ এই জমিনে দোয়া করলাম কালকে আমাদের দিন এই দোয়ার উসিলায় আপনি আমাদের ক্ষমা করিয়ে দিন আপনার নবীর সাথে আমাদের সাক্ষাৎ করে দিন खामोश हो जाएंगे क्योंकि हमें इल्म ही नहीं लिखा गया। इस पहाड़ को छोड़ने के बाद अल्लाह ताला ने आज़माइश में डाला था क्योंकि ये अल्लाह को बात नापसंद होगी कि मेरा महबूब मौजूद है और ये खुद फैसला कर रहे हैं। मना किया गया था। इसमें उम्मत के लिए सबक आया कि सहाबा की शान अज़मत रुतबे इतने बुलंद है, कुरान गवाही देता है, किताबों में गवाही है, अल्लाह ने उसको आज़माइश में डाल दिया।